जल बहुले सर्वनाश जल बिहुने सर्वनाश आमे वर्तमान अच्छु जाजपुर ब्लॉक रो सिमिलिया पंचायत रे सीधा सड़क चित्र देखेबी जो भली भाव में वर्षा उजाड़ी देइछि वर्षकर एमानकर शस्य आमे वर्तमान जो रही सिमिलिया पंचायत रे रहीचु एठारे जो बन्या चलित बन्या फल रे चाष जमी गुड़िक पानी माड़ी जाइथिला एवं बरसक जो ये धान चाष करुथिले सेमानक तळीठू आरंभ करी विभिन्न चाष जमी जो मैंने रही सबू किसी नष्ट होइछि। आम पाखरे अछंती किछि चाषी सीधा सड़क आलोचना करवा देखिए जो भली भाव में पानी माड़ी आसिथिला किभली रहिथिला स्थिति वर्तमान फसलर परिस्थिति किभली रहिछि बनियारे आम सब भासी जाइए किसी आने ना आम कमी कजदा आम कर किसी ना आम कमी चल पिला छुआ खाइबे आउ किसी उपाय ना आपन जगह करेंगे कौन कहे जो भाई भाव में आप धान चाष करते केते धान लगे धान 5 एकर खंड लगी संपूर्ण भाव नष्ट हो जाए सारी तो धार उधार कर धान चाष करूँ पिला छुआ चलिए केमी तेणिक प्रशासन जहाँ कर आम कौन कर कौन कहे आज्ञा जो भाई भाव में आप देखुं तली गुड़िक संपूर्ण भाव में पचि जाइए किभली रही स्थिति जो भाई भाव में पानी माड़ी आसीला 5 दिन धरे जलबंदी रही आज बर्तमान जलस्तर कमिवा पर बर्तमान चाष जमी आसी कौन परिस्थिति रही वर्षा 3 दिन बन्या 5 दिन समुदाय 8 दिन है सब बुड़िकी रही सब पचिकी तला पाखु घर पर्यंत समस्त पानी जलबंदी रे थिलु बर्तमान चाष जमी संपूर्ण नष्ट होइछि पनीपरिया फसल ठू आरंभ करी धान चाष जहाँ रुआपोता भविष्य में करें तली पर्यंत संपूर्ण नष्ट हो ये सब विभिन्न बड़े समवाय समिति बैंक फैंक सब प्रकार सब लोन फोन करके सब चाषबास करूँ बर्तमान फसल गला फिर से लोन फोन सुझा भी कष्टसाध्य तेणु ये पर्यटन सबुठ बड़ दुखर कथा अद्यावधि 6 दिन पर भी प्रशासन आम ये अंचल भितर एपर्यंत कह देखा ना कहीं भी एपर्यंत ये अंचल भितर प्रवेश करना तेणु रिलीफ पर्यंत भी लोक मैंने भी पाइला तेणु ये अवस्था प्रशासन जहाँ करेंगे आमर उपाय किसी ना सर्वरा अवस्था चाषी कूल अच्छा कौन कहे मूसा आप केवल धान चाष करते ना कौन करते धान परिवा चाष भी आमर बहुत थिला पोटल जनी झुडंग इत्यादि लगी सब धान 3-4 एकर बिल रोई आउ अल्प थिला रोइबापी सब तो नष्ट हो गला आ कौन कहे वर्षे पूरे किभली चलिए बर्तमान धान चाष करके एक वर्ष आप परिवार गुजारण मेटाई था केमी कौन करूँ प्रशासन जदि क्षतिपूरण किसी देवे देवे ना आम सेमती मरबू आ कौन करूँ कौन कहे जो धान चाष करते कौन धार करते ना किभली करते हाँ सेवा समवाय समिति आनी हाथ उधार भी किसी गाँ गंडारू आणिक करूँ सार ए वर्ष जो प्रकार रेट सार मजूरी भी बहुत चढ़ा बहुत पैसा खर्च होता सबकिछि तो बन्या उजाड़ी किभली बर्तमान धार सुझे कौन कहे कौन सुझीबू भगवान को डाकिक अच्छु प्रशासन तो कहीं आसी ना पर्यंत आम ये कि कौन सरकार लोक कहीं आम देखुनु जा ये करेंगे आ शुणुले प्रतिक्रिया जो भली भाव में चाषी भाई मानकर ये वर्षकर जो जो धान चाष हो परिवा चाष हो सबकि उजड़ी जाइए बन्या फल एवं प्रशासन पक्ष को एमाने नवेदन कर तुरंत ही घटनार जो रही नष्टर क्षयक्षतिर आकलन कर भाव में ऋण छाड़ करा जाऊ एवं सेमाने प्रशासन पाखे नवेदन कर जो भली भाव में यार क्षयक्षतिर आकलन करी भाव में से क्षतिपूरण करागले से धार कर्ज सुझी पारे। जाजपुर सिमुलिया पंचायत देवाशीष साहू कलिया टीवी।